क्लिक ऑन द सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को दबाओ ताकि आप देख सको मेरी लेटेस्ट इंजीनियरिंग वीडियोस सबसे पहले। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल सिग्मा यूथ इंजीनियर्स पे। मेरा नाम है विपिन यादव और आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको एनपीटी टेपर थ्रेडिंग का प्रोग्राम हम कैसे बनाएंगे। पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको एनपीटी थ्रेड के बारे में डिटेल में बता दिया था, कैसे हम जो है थ्रेड चार्ट से प्रोग्राम को बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं आज आपको 2 इंच का जो है नॉमिनल साइज़ का जो पाइप है उसके ऊपर जो है एनपीटी टेपर थ्रेड जो बना के दिखाऊँगा। ठीक है, तो एनपीटी थ्रेड के लिए जो है आपको 2 इंच का जो है चार्ट में से वैल्यू जो है आप नॉमिनल पाइप साइज़ निकाल लीजिए। इसमें आपको जो है डायमेंशन मिल जाएगी 2.375। ये जो है वैल्यू इंच में दे रखी है, इसको आप एमएम में कन्वर्ट कर लेना। ये जो है उसके बाद आप देखिए ये जो है 11.5 यानी कि टीपीआई जो है 11.5 की टीपीआई है थ्रेड पर इंच और इसकी पिच है 0.08696 की। स्टार्टिंग डायमीटर यहाँ पर दिया हुआ है 2.26902। ये जो डाया है ये वाला वैल्यू है E0। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट हो रही है और उसके बाद आपको दिया हुआ है, उसके बाद आपको जो है D1 हैंड टाइट और ये सब चीज़ें दी हैं। इनका जो यूज़ होता है क्वालिटी चेक के लिए होता है, तो ये हमारे प्रोग्राम के लिए अभी इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। ठीक है, अभी हमको सिर्फ जो डायमेंशन चाहिए वो ये 4 वैल्यूज़ की ज़रूरत पड़ेगी प्रोग्राम को बनाने के लिए। तो प्रोग्राम मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, मैं आपको जो है प्रोग्राम दिखा देता हूँ कि कैसे हमारा जो प्रोग्राम है वो बनेगा। ठीक है, ये हमारा जो है 2 इंच एनपीटी थ्रेड का प्रोग्राम है, मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं T0202 जो है टूल नंबर है, M06 से टूल एक्टिवेट किया है हमने। G50 जो है मैक्सिमम स्पिंडल स्पीड जो है फिक्स कर दी हमने, 2000 तक जाएगी। और G97 से हमने जो है 100 मीटर पर मिनट की जो है कांस्टेंट आरपीएम जो है सेट कर दिए हैं और M03 से एक्टिवेट कर दिया है। ठीक है, उसके बाद जो है G000, G00, G40, G99, X61 हमने जो है डाया लिया है, क्योंकि ये डाया जो है हमने 2 इंच एनपीटी से निकाला है कि देखिए ओडी जो रहेगा हमारा 60.235 का रहेगा, तो इससे हम ऊपर रखेंगे अपने टूल को इनिशियल पोजीशन पर। मतलब इनिशियल पोजीशन पर हम इस टूल को थोड़ा सा ऊपर रखेंगे, तो 61 यहाँ पर लिया है। उसके बाद हमने लगाई G76 थ्रेडिंग साइकिल। G76 थ्रेडिंग साइकिल में आप देख सकते हैं P05 नंबर ऑफ पासेस 5 लेंगे, 0000 रन आउट है। उसके बाद 60 जो है ये जो वैल्यू है ये है एंगल। ठीक है, थ्रेड का जो एंगल रहेगा वो। उसके बाद Q रहेगा डेप्थ ऑफ कट, जितने का हम कट लगाएंगे। तो यहाँ पर हम जो है पहला कट जो है ये नॉर्मल कट है। ठीक है, तो नॉर्मल कट जो है हम 40 माइक्रोन का लगाएंगे। और उसके बाद जो R ये वैल्यू है, ये वैल्यू है फिनिशिंग कट के लिए जो हम वैल्यू छोड़ के रखते हैं। मतलब 0.05 है तो मतलब 50 माइक्रोन जो है हम वैल्यू फिनिशिंग के लिए छोड़ के रखेंगे। ठीक है, तो फिनिश में जो है इतना मटेरियल जो है रिमूव करेगा फाइनल कट जब लगाएगा। उसके बाद देखिए G76 सेकेंड लाइन फॉर्मेट है, उसमें देखिए X56.56 ये है माइनर डाया। ये माइनर डाया जो है हमको दिया हुआ है स्टार्टिंग डाया जिसको बोलते हैं, जहाँ से हम अपनी थ्रेड को स्टार्ट करेंगे। क्योंकि ये टेपर थ्रेड है तो इसको जो है स्टार्टिंग डाया से थोड़ा सा पहले से हमको लेना पड़ेगा, इसको थोड़ा समझना होगा। आप देखिए माइनर डाया का हमारा यहाँ पर दिया हुआ है स्टार्टिंग डाया 2.269, ये वैल्यू जो है आप देख लीजिए ये दिया हुआ है चार्ट में। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ चार्ट 2.26902, ये देखिए आप, ये वैल्यू आपको दी हुई है। ठीक है, इसको जो है एमएम में हमने कन्वर्ट किया तो हमारे पास जो वैल्यू आई है वो ये आई है 57.63। ये हमारी वैल्यू है
स्टार्ट डायामीटर की है, ठीक है। यानी कि ये जो टेपर हम जब स्टार्ट करेंगे इस पॉइंट से, वहाँ से है, बट हम क्या करेंगे, हमारे पास जैसे ये टेपर है थ्रेड का, ठीक है, यहाँ से हम ना स्टार्ट करके थोड़ा सा पहले से स्टार्ट करेंगे, तो जो ये प्रोग्राम है वो थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट होगा, मतलब समझ लीजिए कि ये यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारा टूल जो है रन करना स्टार्ट करेगा, और फिर जब ये इस पे आएगा तो डेप्थ ऑफ कट करता हुआ चलेगा, और इसके बीच का जो एंगल है 1.79 डिग्री है, यानी कि एनपीटी थ्रेड का जो आप जानते ही हो कि 1.79 डिग्री होता है। अगर आपको नहीं पता है तो आप वो पुरानी वाली वीडियो देख सकते हैं हमारी एनपीटी की, उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप देख लीजिए, स्टार्टिंग डायमीटर रहेगा हमारा 56.63, ये वैल्यू हम लेंगे, मतलब इससे हम 1 mm जो है पहले से ले रहे हैं, ठीक है। आप 2 mm भी ले सकते हो, तो यहाँ पर जो है आप 55.63 कर सकते हो, तो फिलहाल जो है हमने 55.63 कर दिया आपके हिसाब से, ठीक है। उसके बाद देखिए थ्रेड डेप्थ, थ्रेड डेप्थ का फार्मूला आप देख लीजिए यहाँ पर, पिच इंटू 0.8, ये वाला फार्मूला हम लगाएंगे। तो इस फार्मूले से आप देखिए ये हमारी 2.208, ये जो है पिच हमने निकाली है, यहाँ से देख लीजिए ये वाली वैल्यू। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे 0.08 से, तो हमारे पास 1.766, यानी कि जो है थ्रेड डेप्थ हमारी आएगी 1766, ये वैल्यू आएगी। लेकिन ये वैल्यू थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी, थ्रेड डेप्थ जो है हमारी थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए जो है हम थ्रेड डेप्थ को थोड़ा और कम करेंगे, इसलिए हम 1500 माइक्रोन जो है थ्रेड डेप्थ लेंगे। इसका रीज़न ये है क्योंकि अगर आपको लगता है कि 1766 से आपकी थ्रेड सही बन रही है, तब तो आप उससे बना लीजिए, बट जो प्रैक्टिकल आप प्रोग्राम बनाएंगे तो उसमें जो ये थ्रेड डेप्थ थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए आप जो है थ्रेड डेप्थ को थोड़ा कम करेंगे, इसलिए हम 1500 माइक्रोन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखिए थ्रेड लेंथ, थ्रेड लेंथ जो है 22.5 है, ये एक्चुअल में दी हुई है, ठीक है, ये दी रहती है कितने लेंथ तक हमको करना है, तो 22.5 जो है हमारी थ्रेड लेंथ है, और ये आपको ड्राइंग में भी रहेगी कितने mm जो है हमको थ्रेड लेंथ बनानी है, ठीक है। तो आपको जब ये दी रहेगी, इसमें जो है हम 2 mm जो है पहले से लेंगे, टूल को जो हम रन कराते हैं, जैसे आप देखिए ये हमारी थ्रेड यहाँ से स्टार्ट हो रही है, तो इससे पहले से स्टार्ट कराएंगे टूल को, तो जो हमारा ट्राइंगल बनेगा टेपर का, ये थोड़ा सा पहले से बनेगा, इसलिए जो है हम 2 mm इसमें एक्स्ट्रा कर देते हैं। तो 2 mm जब हमारी एक्स्ट्रा हो जाएगी, यहाँ पर देखिए जब 2 mm एक्स्ट्रा हो जाएगी तो जो टोटल लेंथ हो जाएगी 24.5 हो जाएगी। अब उसके बाद आती है वैल्यू टेपर वैल्यू, यहाँ प्रोग्राम में देखिए आप टेपर वैल्यू, ये आर की वैल्यू है, ये हम कैसे निकालेंगे, इसके लिए जो है हम फार्मूला यूज़ करेंगे। इसका फार्मूला है R इक्वल टू 101.79 इंटू 24.5। यहाँ पर 24.5 जो है थ्रेड लेंथ है, जो कि जहाँ तक हमको जो है थ्रेड करनी है, स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड तक जो है करनी है, जहाँ पर थ्रेड हमें वो वैल्यू रहेगी, ओके। और tan 1.79 जो है एंगल है, ठीक है, तो tan 1.79 की वैल्यू होती है 0.03125, इसको जब मल्टीप्लाई करोगे आप 24.5 के साथ, तब आपकी वैल्यू आएगी 0.7656, और यही वैल्यू जो है हमारी टेपर वैल्यू कहलाती है, ठीक है। तो ये जो है आर वैल्यू, आप आर वैल्यू को देख लीजिए, ये माइनस में हमने दे रखी है क्योंकि हमको जो है थ्रेड जो है एक्सटर्नल थ्रेडिंग करनी है, इसलिए हम इसको माइनस में देंगे, और ये वैल्यू हमारी हो जाएगी आर माइनस 0.7656, ठीक है। और क्यू की वैल्यू जो रहेगी 40 माइक्रोन है, ये हमारा जो है फर्स्ट कट की डेप्थ रहेगी, इसको थोड़ा सा ज़्यादा लेते हैं आप, इसको 50 कर दीजिए, ठीक है। 50 माइक्रोन जो है फर्स्ट कट रहेगा। और उसके बाद है फीड, फीड हमारा रहेगा 2.208। 2.208 हमने जो ली है वो है हमारी पिच, पिच की वैल्यू जो है फीड में हम रखते हैं, तो यहाँ पर देख लीजिए ये पिच है हमारी, और इसको हमने फीड में रख दिया। उसके बाद हम मशीन को रेफरेंस कर देंगे, G28U0W0 से, M9 से हम कूलेंट ऑफ कर देंगे, और M30 से हमारा जो प्रोग्राम है एंड और रीसेट हो जाएगा। तो इस तरह से हम जो है
प्रोग्राम को कंप्लीट कर देंगे। तो ये प्रोग्राम आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो आप जो है हमारा जो पहला वाला वीडियो है उसका जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। यहाँ से जाके आप जो है वो वीडियो देख लेंगे तो उसमें मैंने पूरा प्रोसेस है कैसे हम थ्रेड डेप्थ को कैलकुलेट करते हैं वो आपको पता चल जाएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।